अब एक चीज तो पक्की है कि लाइफ के ये जो चैलेंजेस है ना, ये कहीं नहीं जाने वाले। एक जाएगा तो दूसरा आ जाएगा, तो इनको मैनेज करते हैं और फोकस हैप्पीनेस पे करते हैं। क्योंकि यार मुझे ना कल को लाइफ में रिग्रेट नहीं चाहिए कि छोटी सी जिंदगी थी, सोच सोच के गुजार दी। मुझे लाइफ में वाइब चाहिए, जीना है मुझे जिंदगी को अपनी तरह से, हर लम्हे को जी भर के, ताकि कल को जब पलट के पीछे देखूं तो कहूं वाह यार, जिंदगी तो जी है तूने जी भर के।